घने जंगल के ऊपर फैले नीले आसमान में एक चील ऊंची उड़ान भर रही है। उसकी तेज नजर नीचे जमीन की हर हरकत पर टिकी हुई है। हवा के झोंके उसके पंखों को छूते हैं, लेकिन उसकी नजर में कोई हलचल नहीं। वह शिकार की तलाश में पूरी तरह से डूबी हुई है। थोड़ी ही देर में उसकी नजर एक पत्थर की किनारे पर रुक जाती है। वहां एक पत्थर की गहरी दरार से एक सांप धीरे धीरे बाहर निकल रहा है। वह अपने शरीर को जमीन से लगाकर घास के बीच धीरे धीरे सरक रहा है। हर कुछ दूर पर वह रुककर चारों तरफ नजर दौड़ाता है, किसी भी खतरे को पहले ही भांपने की कोशिश करता है। यह सांप बहुत चालाक है। उसने अब तक कई बार बड़े शिकारियों के जाल से बच निकलने में सफलता पाई है। वह जानता है कि जंगल में कब सावधान रहना चाहिए। चील ने तुरंत सांप को देख लिया और उसे शिकार बनाने का निश्चय किया। वह पंखों को जोर से फड़फड़ाते हुए हवा को चीरते हुए तेजी से नीचे झपट्टी, लेकिन सांप ने हवा के हल्के बदलाव से ही खतरे को भांप लिया। वह फुर्ती से कांटों वाली एक झाड़ी के अंदर घुस गया और गहराई में छिप गया। चील के पंजे केवल घास के गुच्छे ही पकड़ पाए। उसे खाली पंजे वापस आसमान में चढ़ना पड़ा। कुछ देर बाद सांप ने झाड़ी से बाहर निकला। वह चारों तरफ पूरी तरह नजर दौड़ाकर चील को नहीं पाया। उसने फिर से थोड़ा रुककर हवा की हर हलचल को परखा। फिर वह घास के खुले हिस्से में धीरे धीरे शरीर फैलाकर बिछ गया। आराम से धूप सेंकने लगा। उसे लगा कि उसने एक बार फिर बड़े शिकारी को मात दे दी है, मगर चील हार मानने वाली नहीं थी। वह आसमान की ऊंचाई पर चक्कर लगाती रही, बिना किसी हड़बड़ी के अपनी नजर सांप पर टिकाए रखी, सही मौके का इंतजार करने लगी। अचानक हवा में एक हल्की सी सरसराहट फैलती है। चील ने अपनी पूरी ताकत के साथ दूसरा हमला किया है। वह बिना कोई आवाज किए सीधे सांप की तरफ नीचे झपटी है। सांप अभी तक धूप में पूरी तरह आराम कर रहा था। उसे कुछ भी समझ में नहीं आता। जैसे ही उसे खतरे का एहसास हुआ, वह तुरंत तड़पा और कांटों वाली झाड़ी की तरफ पूरी गति से सरकने लगा। वह अपनी पूरी ताकत लगाकर बचने की कोशिश करता है, लेकिन चील पहले ही पहुंच चुकी है। उसके मजबूत पंजों ने सांप के शरीर को कसकर पकड़ लिया है। सांप जितना ज्यादा तड़पता है, उतना ही ज्यादा पकड़ कसती जाती है। वह कुछ भी नहीं कर सकता, पूरी तरह फंस चुका है। इस कहानी से हमें एक महत्वपूर्ण सीख मिलती है। धैर्य रखकर